दौड़त दौड़त वाले जब वहां तो उनके अब चोर चोरी करके दूसरी दिशा से फरार। आपको एक चुनावी वादा याद है क्या दस करोड़ नौजवान को रोजगार देंगे ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना उतने भी हम रुके ले ना, तो भी हिंदुस्तान के एक एक बने दो जब भारत की आजादी के 75 साल होंगे हमारे देश के किसान की आय डबल होनी चाहिए दो गुना होनी चाहिए दुनिया के किसी भी देश में हिंदुस्तान का पैसा रखा गया है वापस पचास दिन मांगे हैं पचास दिन बुलेट ट्रेन का डायमंड चतुस्था का तैयार का करें कि भाइयों और बहनों अगर आपने मुझे वोट दे दिया तो सौ दिन में सरकार बनने के सौ दिन के भीतर काला धन विदेश से मैं ले आऊंगा और विदेशों में तो इतना काला धन है ना कि अगर वो पैसा हम भारत ले आए तो एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में पंद्रह बीस लाख रुपए यूं ही मिल जाएंगे याद है एक फकीर ने ये वादा किया था काला धन ले आएंगे आंदोलन भी हुआ था बहुत सारे आंकड़े आए थे कि देश में काला धन बहुत ज्यादा है जो विदेशों में जमा है लोगों ने उसके के लिए आंदोलन किया सड़कों पर गए नारे लगाए आजकल पता नहीं वो लोग कभी दोबारा पूछे भी या नहीं पूछे कि हुजूर शहनशाह हिंदुस्तान हमने आपको मौका दिया एक बार नहीं दो बार मौका दे दिया सौ दिन क्या दस साल कितने दिन हो गए खाला धन आया कितना आया अच्छा नोटबंदी आपने यह के की थी और उसमें भी आपने कहा था कि भाइयों और बहनों मुझे पचास दिन दे दो पचास दिन में अगर मैं आपकी उम्मीदों पर खरा न उतरा तो जिस चौराहे पर बुलाएंगे उस पर चौराहे पर आकर के जो सजा आप देना चाहेंगे वो दे देंगे तो आप लोग भूल जाते हैं बहुत प्यारे लोग हैं ना आप इस देश के आपका नेता आपको कितना गोल चक्कर घुमा देता है और आपको उसका पता ही नहीं चल पाता आपके नेता ने ना तो काला धन लाया और ना तो नोटबंदी से काला धन वापस आया इन दोनों का हिसाब नहीं दिया और अब इलेक्टोरल बॉन्ड आ गया और इसमें चोरी पकड़ा गई कि भैया ये तो बड़ा मामला घपले वाला है किसी से आपने चंदा लिया और उसके धंधे में मुनाफा कर दिया और इस खेल को थोड़ी सी लाज रख दी है लोकतंत्र की सुप्रीम कोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट ने इस खेल को इस घोटाले को इस बहुत बड़े काम को पकड़ लिया और उसने कहा कि भैया इस पर तो रोक लगाई जाएगी ये तो बड़ा गड़बड़ है इलेक्टोरल बॉन्ड और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी क्या है इलेक्टोरल बॉन्ड आप नागरिक हैं सच सच दिल पर हाथ रख के बताइएगा अच्छा आप मेरी वीडियो गांव में देखते हैं अपना काम करते हुए देख रहे होंगे खाली समय में देख रहे होंगे तो थोड़ी धारणा बना रहे होंगे और इस वीडियो के साथ और भी बहुत सारी वीडियो आपके सामने आती होगी कि भाई जल्ले इलाई शनशाही हिंदुस्तान को वोट देंगे क्योंकि उन्होंने क्या कर दिया इस देश का कायाकल्प हो गया कभी आपने सोचा है कि आपके साथ सूचनाओं से कैसे खेल खेला जा रहा है और आपको सही सूचना और पूरी सूचना नहीं मिल रही है और अगले दो महीने बाद आपके देश में चुनाव होने वाला है देश का चुनाव किस मुद्दे पर हो रहा है आपको पता है ना जो उनको लाए हैं हम उनको लाएंगे क्या आपका वादा यह था कि दो के वादे उन्नीस में बोले गए क्या दो का वादा चौबीस में याद भी है क्या इसी तरह से एक वादा है इलेक्टोरल बॉन्ड का और इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए सरकार ने कहा था कि काला धन वापस आएगा अब सरकार यह बताने से भी बच रही है और इलेक्टोरल बॉन्ड पर जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने एस को फटकार लगाते हुए कहा कि ये जो आप 30 जून तक का समय मांग रहे हैं ये खेल हमें भी समझ में आ रहा है चुनाव हो जाएंगे उसके बाद किसी को क्या फर्क पड़ता है कि किस पार्टी को कितना चंदा किसने कब कैसे दिया क्योंकि वो तब तक चुनाव जीत चुके होंगे और फिर तो उनकी सरकार होगी जो चाहेंगे वो करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको इतने से काम के लिए इतना वक्त हम नहीं देने वाले कल तक आप एस के लोग इसका पूरा हिसाब दीजिए और 15 तारीख तक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इसके पूरे मामले को सामने रखे यह है पूरे देश का लोकतंत्र का ढांचा और जैसे ही इलेक्टोरल बॉन्ड पर इतना बड़ा फैसला आया उसी दिन का नोटिफिकेशन आ गया कि आप एक जगह घिरे तो लो दूसरा झुंझुना आपको पकड़ा दिया अब इसमें नाचते रहो इसलिए इलेक्टोरल बॉन्ड के इस पूरे मामले को समझना आप नागरिकों के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि वोट आपको देना है किसने पैसा दिया एक आंकड़ा आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है और इस आंकड़े को देख के पहचानिए द बॉन्ड फंड्स 2017-18 से 2021-22 तक कुल 9208 करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड में मिले पार्टियों को इलेक्टोरल बॉन्ड मतलब समझते हैं ना पहले बीजेपी सरकार यह लाई थी कि हम जो चंदा देती हैं लोग वो प्रभावित करते हैं पार्टी की नीतियों को इसलिए चंदा कौन देगा इसे गुप्त रखेंगे चंदा कितना देगा इसे गुप्त रखेंगे इससे भ्रष्टाचार रुकेगा इससे काला धन पर नाकाम लगेगी इससे हम पारदर्शी सिस्टम बनाएंगे और ये आंकड़ा अब आप स्क्रीन पर देखिए और देखिए कि ये किसके पक्ष में गया और किसके लिए पारदर्शी और घोटाला हो गया फिर से देखिए इस आंकड़े को 2017 से 2021-22 तक 9208.23 करोड़ रुपया इलेक्टोरल बॉन्ड में पॉलिटिकल पार्टियों को दिया गया किसने दिया पता नहीं है यह पैसा कुल मिला है पॉलिटिकल पार्टियों को चुनावी शपथ पत्र की तरफ बैंक से एसबीएस खरीदेंगे आप उसको दे देंगे किस पार्टी को देंगे ये पार्टी बताने के लिए बाध्य नहीं है पार्टी ले लेगी चंदा अच्छा पार्टी को तो सब पता है आप एक हाथ दे रहे हैं पॉलिटिकल पार्टी को चंदा तो पॉलिटिकल पार्टी पहचान लेगा अच्छा सुरेश ठीक तुमने इतना दिया इतना इस चुनाव में विधायक खरीदने में खर्च हुआ इतना सरकार गिराने बनाने में इतना चुनाव प्रचार करने में इतना अपने बूथ पर कार्यकर्ता को बाइक पल्सर खाना पीना गाड़ी इन सब को देकर के गांव गांव भेजने में खर्च हुआ तो इतना तो देखो चुनाव जीतने में खर्च हुआ सरकार बनाने में खर्च हुआ लेकिन तुमने मदद की थी अब ये लो एक पॉलिसी तुम्हारे लिए बना दे रहे जाओ इस देश का पूरा खदान तुमको दे दिया जाओ इस देश के एयरपोर्ट सारे तुमको दे दिए अब कमाओ खूब पैसा तुमने एक हजार करोड़ हम पर खर्च किया हम तुम पर पांच हजार करोड़ फायदे वाला एक पॉलिसी बना दे रहे हैं यह पूरा खेल राजनीति का है और इसलिए देखिए ये पूरा फिर से स्क्रीन पर पांच हजार दो सौ इकहत्तर दशमलव नौ सात करोड़ रुपया अकेले भारतीय जनता पार्टी को मिला इलेक्ट्रोल बॉन्ड का दूसरे नंबर पर कांग्रेस है नौ करोड़ तीसरे नंबर पर तृणमूल कांग्रेस है सात करोड़ रुपए बिरजू जनता दल छह करोड़ रुपए डीएम के करोड़ रुपए एनसीपी इक्यावन करोड़ रुपए आम आदमी पार्टी को अड़तालीस करोड़ रुपए लगभग जनता दल यूनाइटेड को चौबीस करोड़ रुपए प्राप्त हुए एक बात गौर करेंगे अधिकांशतः जो पार्टियां सरकार में होती हैं उनको ये इलेक्टोरल बॉन्ड के पैसे ज्यादा मिलते हैं क्योंकि तो लोगों को सरकार ही कुछ दे सकती है एक हाथ दे एक हाथ ले इसलिए इलेक्ट्रोल बॉन्ड के नाम पर इतना बड़ा घपला हुआ और इस घपले को थोड़ा सिलसिलेवार समझ लीजिए फिर आखिरी में इसके पूरे तंत्र को बताऊंगा कि इसका राजनीति कैसे आपके साथ और आपके बच्चों के साथ गेम कर रही है पूरे खेल को अब यहां से समझिए सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को 12 मार्च को इलेक्शन कमीशन को चुनावी बॉन्ड की डिटेल देने का आदेश दिया और इसने कोर्ट ने सारी याचिकाएं वो खारिज कर दी जिसमें ज्यादा समय मांगा जा रहा था चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया डी वाई चंदचूड़ की अध्यक्षता वाली सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की बेंच ने एस को कड़ी फटकार लगाई और पूछा कि छब्बीस दिन तक क्या किया

विवरण का खुलासा करना होगा और 15 मार्च 2024 को शाम पांच बजे तक इलेक्शन कमीशन इसकी पूरी जानकारी अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर डालेगा जिसे देश का हर नागरिक देख सकता है सतार और एसबीआई की तरफ से हरीश थे उन्होंने कहा कि मैं ये नहीं कर रहा हूं हमारे पास आंकड़े नहीं है हमें बताया गया कि इसे सीक्रेट रखा जाना है इसलिए इस तरह का हमने सिस्टम तैयार किया हम कोई भी गलती नहीं करना चाहते और इसलिए अतिरिक्त समय मांगते हैं कि 22,217 चुनावी बॉन्ड जो बिक्री किए गए हैं उनकी संबंधित जानकारी को हम आपके सामने रख सके लेकिन चस्टिस चंद्र चूड़ ने कड़ी फटकार लगाई और एस को नोटिस दिया कि अगर आपने कल तक ये हमारे लिए जारी नहीं किया तो हम आप पर कार्रवाई करेंगे 15 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड योजना को असंवैधानिक करार दिया था कोर्ट ने एस को 12 अप्रैल 2019 से सभी चुनावी बॉन्ड खरीद का विवरण 6 मार्च तक इलेक्शन कमीशन के सामने प्रस्तुत करने का निर्देश दिया कोर्ट ने इस जानकारी को 13 मार्च तक ईसी की वेबसाइट पर प्रकाशित करने का निर्देश दिया था हालांकि एसबीआई ने चार मार्च को कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और ज्यादा समय मांगा ज्यादा समय मतलब समझ रहे हैं तीस जून तक का समय इसके पीछे का खेल समझिए तब तक पूरा चुनाव हो चुका होता इसलिए कोर्ट ने एस से पूछा कि आपको इतना समय किस काम के लिए चाहिए सब कुछ तो ऑनलाइन है और इसलिए उन्होंने कहा कि राजनीतिक दलों को मिलने वाले चंदों को सीधे सीधे आपको रखना होगा अब थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड आप समझ लीजिए सितंबर 2017 जनवरी 2018 में दो गैर सरकारी संगठनों एडीआर और कॉमन काज और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी ने संशोधनों को चुनौती देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की इसमें तर्क दिया गया कि वित्त अधिनियमों को धन विधेयक के रूप में पारित किया जाए जिससे राज्यसभा सदन का ऊपरी सदन जो होता है संसद का से जांच को रोका जा सके याचिकाकर्ताओं ने सूचना के अधिकार और योजना में पारदर्शिता की कमी के बारे में भी तर्क दिया 12 अप्रैल 2019 तत्कालीन चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली जस्टिस एक सील बंद कवर में को का निर्देश दिया नवंबर दो अक्टूबर बीस याचिकाकर्ताओं ने कई बार अदालत का रुख किया और बिहार चुनाव के पहले मामले पर तत्काल सुनवाई की मांग की छब्बीस मार्च दो को सुप्रीम कोर्ट ने विदेशी कारपोरेट प्रभाव के बारे में चिंताओं को खारिज करते हुए योजना पर रोक लगाने से इनकार कर दिया 16 अक्टूबर 2023 जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच ने योजना के खिलाफ याचिकाओं की पांच जजों की संविधान पीठ को भेजा 31 अक्टूबर 2023 को पांच जजों की बेंच ने सुनवाई शुरू की 2 नवंबर 2023 को फैसला सुरक्षित रखा 30 सितंबर 2023 तक राजनीतिक दलों को प्राप्त दान पर व्यापक डेटा देने का निर्देश दिया फरवरी पंद्रह दो उस दिन सुप्रीम कोर्ट ने योजना को रद्द कर दिया और फैसला सुनाया सर्वसम्मति से यानी सारे जज इस पर सहमत थे कहा कि यह भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ सूचना के अधिकार के संवैधानिक अधिकार का उल्लंघन करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को राजनीतिक दलों द्वारा प्राप्त चुनावी बॉन्ड को छह मार्च तक सामने प्रस्तुत करना था

वह जिसको सबसे ज्यादा पैसा चुनावी चंदे के रूप में मिला है जिसका आंकड़ा ही किसी को पता नहीं गनीमत है कि सुप्रीम कोर्ट ने वो नब्ज पकड़ ली और आप जैसे नागरिकों को एक मौका दे दिया है जरा पहचानो जो खुद को फकीर कहते हैं उसके पीछे कितना पैसा लगा हुआ है कितना पैसा लगाकर किसी की इमेज को चमकाया जाता है कितना पैसा खर्च करके किसी नेता को दुनिया का सबसे पॉपुलर नेता बताया जाता है कितना पैसा खर्च करके विपक्षी दलों के नेताओं की छवियों को ध्वस्त किया जाता है और कितना पैसा खर्च करके चुनाव की रैलियां की जाती है लाइव टेलीकास्ट चलता है सैकड़ों हेलीकॉप्टर आसमान में नाचते हैं और हजारों लाखों टू व्हीलर फोर व्हीलर गांव गांव में आपके आंखों के सामने नाचती है ताकि आपको यह महसूस हो कि लहर बड़ी करारी है अब की चार सौ की पारी है मगर ये सब कुछ खेल पैसे का है क्योंकि तो पीछे से वो लोग इन पार्टियों को पैसा देते हैं जो सरकार बनने के बाद इन्हीं पार्टियों से अपने पक्ष में पॉलिसी बनवाकर एक हजार करोड़ का दस हजार करोड़ मुनाफा करवा लेते हैं और आपके लिए पांच किलो अनाज पांच साल तक मुफ्त में ऐसे ही बांटा जाता है कहा गया वो पंद्रह लाख बीस लाख हर अकाउंट में मुफ्त में काला धन मिलेगा और पता एक सूचना और आप याद करिए स्विस बैंक ने आंकड़ा दिया कि मोदी सरकार में आने के बाद स्विस बैंक में पैसा जमा करने वाले भारतीयों की तादाद बढ़ती गई है कालाधन वापस आना था जा रहा है और नेताओं की झोली भर रही है क्या आपको पता है कि इस देश में सबसे ज्यादा चुनावी खर्चा कौन पार्टी करती है क्या आपको पता है इस देश के हर जिले में किस पॉलिटिकल पार्टी का टू स्टार थ्री स्टार फोर स्टार जैसा होटल की तरह एक कार्यालय है किस पार्टी के पास सबसे ज्यादा पैसा है किस पार्टी के पास सबसे ज्यादा पैसा खर्च करने की क्षमता है वही जो इलेक्टोरल बॉन्ड का सबसे ज्यादा फायदा उठाती है मगर मुझे पता है ये ये सारी सूचनाएं आपके लिए कोई मतलब नहीं रखती क्योंकि आप ये वीडियो देखने के बाद फिर से वही रील्स देखेंगे जिसमें कोई भगवान के नाम पर आपसे वोट मांगेगा कोई मंदिर के नाम पर आ जाएगा कोई दुनिया में डंका बजवाएगा कोई कहेगा कि अकेला शेर इस देश को बनाने के लिए चाहिए और आप और आपके लोग अपने बच्चों का भविष्य की चिंता किए बिना

उनले उनके लगी कि जर से घंटवा का आवाज आवता चोरवा वहरे भैंस लेके भागत हो गांव वाले दौड़ैया अंतवा में चोरवा घंटवा फेंक के भाग जाई दौड़ा दौड़ात हांफत हांफत गांव वाले जब वहां पहुंचे तो उनके हाथे में का मिली अब भैंस चोर चोरी करके दूसरी दिशा से फरार समझदार के इशारा काफी बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत